म्यूजिक तो हम सभी सुनते हैं और ये हम सबकी लाइफ में एक इंपॉर्टेंट रोल भी प्ले करता है। तो इसी के एक्सपीरियंस को और एनहेंस करने के लिए काफी रिसर्च के बाद मैं एक पोर्टेबल स्पीकर लेके आया हूँ। इस वीडियो में हम उसकी रिव्यू, अनबॉक्सिंग, कुछ साउंड सैंपल्स देखेंगे। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं एक छोटे से इंट्रो के बाद। ये है हमारे प्रोडक्ट का पैकेट। चलिए फटाफट से इसकी अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं। ये है इसका बिल जो मुझे 1750 का पड़ा है। ये है प्रोडक्ट का बॉक्स। चलिए फटाफट से इसकी सील खोलते हैं। दोनों तरफ से सील लगी हुई है इसकी। सबसे ऊपर हमें एक USB केबल देखने को मिलती है। फिर आता है एक वारंटी कार्ड और इसके अंदर हमें 1 साल की वारंटी देखने को मिलती है। सम यूजर्स गाइड, अब हमारा आता है प्रोडक्ट। ये है हमारा पोट्रॉनिक साउंड ड्रम। मैंने इसका ब्लैक कलर ऑर्डर किया है। इसके अंदर हमें 2 कलर और देखने को मिलते हैं, ब्लू और ग्रे, जो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। साइज की बात करें तो काफ़ी कॉम्पैक्ट साइज है इसका, 350 ग्राम के करीब वेट है इसका। स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसमें हमें 10 वोट्स का आउटपुट देखने को मिलता है। 5 वाट्स के 2 स्पीकर हैं इसके अंदर। एक स्पीकर यहाँ प्लेस्ड है 5 वोट का और एक स्पीकर यहाँ प्लेस्ड है 5 वोट का। ऊपर की तरफ हमें पैसिव रेडिएटर देखने को मिलता है जो काफ़ी शाइनी सरफेस है जिसका। बैटरी की बात करें तो इसके अंदर हमें 1800 mAh की बैटरी देखने को मिलती है। 7 आवर्स का प्लेबैक टाइम है पोट्रॉनिक्स के अकॉर्डिंग। कनेक्टिविटी की बात करें तो इसमें हमें ब्लूटूथ 4.2 के साथ साथ FM रेडियो और पेन ड्राइव लगाने का ऑप्शन भी देखने को मिलता है। इसके अंदर हमें इनबिल्ट माइक्रोफोन भी मिलता है और इसके अंदर एक ऑटो टर्न ऑफ का भी फीचर है जो 10 मिनट बाद अपने आप टर्न ऑफ हो जाता है अगर कोई भी डिवाइस कनेक्ट ना हो। इस साइड हमें कुछ बटन्स देखने को मिलते हैं और इसी के अपोजिट एक फ्लैप देखने को मिलता है जिसके अंदर सबसे ऊपर लाइट इंडिकेटर है, पेन ड्राइव लगाने का ऑप्शन, USB, ऑक्स और चार्जिंग डॉक। हमें इसमें मल्टी फंक्शनल बटन देखने को मिलते हैं। सबसे पहले बटन की बात कर लेते हैं। पावर ऑन ऑफ, वॉल्यूम अप, प्ले एंड पॉज, वॉल्यूम डाउन। अब इनकी फंक्शंस की बात करें तो अगर हम इस बटन को लॉन्ग प्रेस करेंगे तो पावर ऑन हो जाएगा। अगर हम लॉन्ग प्रेस करते हैं तो पावर ऑफ। सिंगल प्रेस करने से इनके मोड चेंज होते हैं। वॉल्यूम बटन्स की बात करें तो सिंगल प्रेस से नेक्स्ट सॉन्ग प्ले होता है और लॉन्ग प्रेस से वॉल्यूम अप होती है। सेम विद दिस, सिंगल प्रेस से प्रीवियस सॉन्ग प्ले होता है और लॉन्ग प्रेस से वॉल्यूम डाउन होती है। प्ले एंड पॉज बटन की बात करें तो सिंगल प्रेस से प्ले, सिंगल प्रेस से ही पॉज। इससे हम लॉन्ग प्रेस करके रेडियो चैनल सर्च कर सकते हैं और कॉल भी पिक कर सकते हैं। लेट्स क्विकली पावर ऑन स्पीकर एंड लिसन सम म्यूजिक सैंपल्स। Power on. Bluetooth mode.
serenity. I feel like I am in a daydream. Every moment that I spend with you, with you. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. As you can hear, this Potronic sound drum sounds really amazing. The low frequency, high frequency just killer. As you see, when passive radiator moves, it's look really amazing. And the sound of this Potronic sound drums really nice. Thank you guys, that's enough for today. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें. See you in next video. सब्सक्राइब करिए चैनल ब्लॉग एंड टेक टिल एंड को और बेल आइकन दबाना ना भूलें.